नमस्कार दोस्तों, मैं लखन ब्रदर्स की ओर से ये देखिए आज हम आपको दिखा रहे हैं हमारी जो ट्रैक्टर ट्रॉली है उसमें हमारी ये फंटियाँ जा रही हैं। ये फंटियाँ हैं, ये हमारी क्या करती हैं, सेटरिंग का काम करती हैं। दो प्रकार की सेटिंग होती है, प्लाई सेटिंग होती है, एक फंटियों से सेटिंग होती है। जो भी हमारी पुलियाँ या छोटे स्ट्रक्चर होते हैं वहाँ पर हमारा ज़्यादातर यूज़ ये फंटियों का होता है। इनका अलग अलग स्टैंडर्ड साइज होता है, कोई 1 मीटर की, कोई 2 मीटर की, कोई 1.5 मीटर की।